हेलो एवरीवन, अ वेरी वार्म गुड मॉर्निंग टू ऑल माय डियर स्टूडेंट्स. आई सुकृति सिंह फ्रॉम निर्मला कॉन्वेंट हाई स्कूल. स्टूडेंट्स, आई टीच इंग्लिश. यू ऑल नो अबाउट COVID-19. ऑल द टीचर्स ऑफ निर्मला कॉन्वेंट हाई स्कूल हैव गिवन यू इंस्ट्रक्शंस रिलेटेड विद COVID-19. प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू ऑल एंड योर फैमिली, प्लीज़ फॉलो ऑल द इंस्ट्रक्शंस विच आई हैव सेड. सो स्टूडेंट्स, वी आर कंटिन्यूइंग आवर स्टडी. I have completed 10th topic completely. Hope you all have completed your exercises. And now, today, we are going to finish voice. I have completed present and past, and today I will continue future tense. So students, I have told earlier that only 8 tenses have their passive. So 3 parts of present, 3 parts of past, and 2 parts of future. So future perfect tense and future perfect continuous tense have don't their passive voice, but future simple and future continuous, sorry, future simple and future perfect have their passive, and future continuous and future perfect continuous don't have their passive. Let's come to simple future. You all know about simple future. I have earlier teach about future, simple future in 10th topic. You know the working rule of simple future, that is subject plus shall will plus v1 plus object. Subject plus shall will plus v1 plus object. So come to the active passive voice. What will be the working rule of making passive of simple future? The working rule of the future, simple future, is first we take the object of active sentence, afterwards we will use will or shall, then we use a new word, that is BEB plus V3 plus by plus subject. So this is the working rule of future indefinite tense. Just take an example. I will teach. I will teach. I, here it is subject, will is a helping verb, and teach is the verb. So I have to make passive. I will teach English. I will teach English. English is simple object. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट में आएगा पैसिव में. जब हम पैसिव बनाने की बात करेंगे तो क्या होगा, इंग्लिश विल, हम बताए थे कि विल और शैल यूज़ करते हैं ऑब्जेक्ट के बाद, तो इंग्लिश इज़ द ऑब्जेक्ट, आफ्टरवर्ड्स वी विल यूज़ विल और शैल. तो इंग्लिश विल बी एक न्यू वर्ड यहाँ पर ऐड करते हैं पैसिव बनाने में, प्लस V3, टीच का V3 होता है टॉट, टीच टॉट टॉट. इंग्लिश विल बी टॉट बाय मी, English will be taught by me. तो ये हमारा क्या बनता है, future indefinite का working rule है बनाने का, और एक मैं example लेकर आप लोग को बताई हूँ, ठीक है. तो हम लोगों को क्या करना है इसमें, एक कुछ मैं sentences अभी आपके साथ मैं solve करूँगी जब मैं सारे tenses को complete कर दूँगी अभी. तो students, आपको क्या करना है, इससे related जो भी आपके पास book है उसे आप questions बनाओगे तो और भी clear होगा आपको. Let's come to the future perfect tense. What is the working rule of future perfect tense? So subject plus will shall have plus V3 plus subject. तो ये हमारा future perfect tense का क्या होता है, working rule होता है, लेकिन passive में just थोड़ा change होता है. सबसे पहले subject जो है वो object जो है उसका subject बन जाता है, जैसे कि object हो जाएगा पहले आएगा, plus will shall have plus been plus V3 plus by plus subject. तो ये हमारा क्या हो गया, future perfect tense का एक तो आपका क्या हो गया, working rule हो गया. जैसे कि इसमें future perfect tense में will have taught अगर है, will have taught तो क्या हो जाएगा, will have been taught. तो क्या हो गया, I will have taught English. तो English will have been taught by me. English will have been taught by me. तो ये हमारा क्या हो गया, इसका बनाने का तरीका हो गया. तो स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है कि सारे टेंसेस को पहले अच्छे से कंप्लीट करना है. मैंने आप सारे के वर्किंग रूल आपको अच्छे से दे दिए हैं एक जगह पर कलेक्ट करके, आप उसको 2-3 बार अच्छे से देख लो, फिर आपको सारा क्लियर हो जाएगा. सो स्टूडेंट्स, लेट्स कम टू द एक्सरसाइज. नाउ आई हैव फिनिश्ड ऑल द टेंसेज ऑफ टेंसेज, देयर एक्टिव एंड देयर पैसिव. सो लेट्स कम टू एक्सरसाइज.
एक्सरसाइज करने से आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आपके मन में शंका है कि कैसे बनेगा, इसमें कौन सा वर्क रूल काम करेगा, तो ये सारा चीज़ अब हमारा क्या होगा, क्लियर हो जाएगा। तो चलो हम लोग एक एक्सरसाइज को देखते हैं। एक पहले मैं बेसिक एक्सरसाइजेस को लेती हूँ, फिर धीरे धीरे हम लोग हार्ट की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, रीड द सेंटेंस इन एक्टिव वॉइस देन फिल इन द ब्लैंक्स इन द पैसिव सेंटेंसेस विद द करेक्ट सब्जेक्ट। I have made some exercises and wrist exercises you have to do in your home. तो यहाँ पर एक्टिव में सेंटेंसेस दिए हुए हैं और पैसिव में आपको करना है, उसके सिर्फ क्या करना है, आपको सब्जेक्ट को नोट डाउन करना है वहाँ पर, बाकी सारा कुछ बना हुआ है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो भी सेंटेंस लिखे हुए हैं एक्टिव में, तो आपको थिंक इन योर माइंड दैट विच टेंस इट अकर, ये कौन से टेंस को फॉलो करता है। जैसे कि द टीचर हैज़ सेलेक्टेड हर, फर्स्ट सेंटेंस द टीचर हैज़ सेलेक्टेड हर, तो ये कौन सा सेंटेंस है, शायद आपको याद आ रहा होगा हैज़ है, इट मीन्स इट रिलेट विद प्रेजेंट। तो प्रेजेंट में हम हैज़ और हैव कहाँ यूज़ करते हैं, इट्स वेरी क्लियर स्टूडेंट्स, यू नो इट वेरी वेल कि ये परफेक्ट की बात कर रहे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट की बात कर रहे हैं। अब आप अपने कॉपी को खोलो, प्रेजेंट परफेक्ट को पैसिव में बनाने का क्या तरीका होता है, आपको एकदम क्लियर है। यहाँ पर सबसे पहले हैं आप जो हर ऑब्जेक्ट है उसको हम सब्जेक्ट में लाएंगे, तो आपको पता है मैं बताई हूँ प्रोनाउन हर के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, शी यूज़ करेंगे, तो शी और सारा कुछ लिखा हुआ है। हम परफेक्ट में बीन यूज़ करते हैं, शी हैज़ बिन सेलेक्टेड बाय द टीचर। ये बहुत ईजी सा था, आप शायद इसको अच्छे से समझ लिए होंगे, और अगर नहीं समझे होंगे स्टूडेंट्स तो पहले आप सारे सेंटेंसेस के जो भी टेंसेस हैं उसको अच्छे से कंप्लीट करो, उसके पैसिव रूल्स को अच्छे से याद करो, प्रोनाउंस को कैसे चेंज करते हैं याद करो, उसके बाद आप पैसिव बनाना शुरू करो, डेफिनेटली यू विल डू बेटर। नेक्स्ट सेंटेंस, शी गेव मी अ कोल्ड लुक, शी गेव मी अ कोल्ड लुक। अब ये कौन सा सेंटेंस है, गिव गेव गिवन, आपको पता होगा गिव जो वर्ब है उसका जो सेकंड फॉर्म होता है वो गेव होता है, तो सेकंड फॉर्म हम किस टेंस में यूज़ करते हैं, सिंपल पास्ट में यूज़ करते हैं। आपको अच्छे से पता है, मैंने आपको बहुत क्लियरली बताया था टेंस के जब टॉपिक में पढ़ा रही थी तब, शी गेव मी अ कोल्ड लुक। तो हम क्या करते हैं, जो सिंपल पास्ट का बनाने का जो तरीका होता है वहाँ पर हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट उसका जो एक्टिव का जो ऑब्जेक्ट होता है वो हम पैसिव में सब्जेक्ट की तरह यूज़ करते हैं, उसके बाद वॉज होता है, फिर हम V3 यूज़ करते हैं, उस तरह से फिर हम बनाते हैं। तो यहाँ पर तो सिर्फ आपको क्या करना है, सब्जेक्ट को लिखना है, तो सी गेव मी अ कोल्ड लुक, तो सी यहाँ पर सब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट में जब हम बात करें तो यहाँ पर मी अ कोल्ड लुक, तो मी के लिए मैं आई यूज़ करूँगी, तो आई वॉज गिवन अ कोल्ड लुक बाय हर, तो हमारा यहाँ सेंटेंस बन गया। तो ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा मे बी। नेक्स्ट सेंटेंस, डैड इज़ टीचिंग हिम, डैड इज़ टीचिंग हिम, हियर यू कैन सी इन द पिक्चर ऑल्सो, एक डैड है अपने बच्चे को क्या कर रहे हैं, वो पढ़ा रहे हैं, डैड इज़ टीचिंग हिम, हियर डैड इज़ सब्जेक्ट एंड हिम इज़ ऑब्जेक्ट एंड टीच इज़ द वर्ब। दिस इज़ द सेंटेंस ऑफ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, सो लेट्स कम टू चेंज इन द पैसिव। वी यूज़ अ प्रोनाउन ही फॉर हिम, तो ही इज़ बींग टॉट बाई डैड, बिकॉज इन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस देयर इज यूज बींग वर्ड इन पैसिव वॉइस, तो ही इज़ बींग टॉट बाई डैड, ये एकदम सिंपल है स्टूडेंट। सिमी फ्राइटेंड देम, सिमी ने क्या किया, उसे उन लोगों को डरा दिया, सिमी ने उन लोगों को डरा दिया, तो देम के लिए मैं दे यूज़ करूँगी, दे वेयर फ्राइटेंड बाई सिमी, सिमी फ्राइटेंड देम, ये सिंपल पास्ट का था, तो सिंपल पास्ट में हम लोग वॉज वेयर का यूज़ करते हैं सब्जेक्ट के बाद, तो दे यहाँ पर प्लूरल है, प्लूरल के लिए हम लोग वेयर यूज़ करेंगे, दे वेयर फ्राइटेंड बाई सिमी। लेट्स नेक्स्ट कम टू द नेक्स्ट सेंटेंस, आई एम वार्निंग यू, आई एम वार्निंग यू, दिस इज द सेंटेंस ऑफ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, बिकॉज हियर इट इज़ इज एम आर एंड प्लस वी फोर प्लस ऑब्जेक्ट, देन इट इज़ द सेंटेंस ऑफ सिंपल कॉन्टिन्यूअस। सो वी हैव टू यूज़ अ यू प्रोनाउन, बिकॉज यू के लिए कोई प्रोनाउन चेंज नहीं होता है, तो यू आर, यू एक प्लूरल है, यू आर बींग वॉर्न्ड, यू के लिए हम आर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं,
यू आर बीइंग वॉर्न्ड. बीइंग क्यों यूज़ किए हैं? बिकॉज इट इज़ द सेंटेंस ऑफ कॉन्टिन्यूअस. हम हमेशा कॉन्टिन्यूअस में क्या यूज़ करते हैं? बीइंग वर्ड का यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स. तो यहाँ पर अब हमारा क्या हुआ, ये जो आगे के जो भी सेंटेंसेस है आप उसको घर में कंप्लीट करना, अच्छे से सेंटेंस को पढ़ना, समझना, नोट्स अपने सारे देखना, उसके बाद आप इसको कंप्लीट करना स्टूडेंट्स. 100% यू विल बी रॉक. ओके, कम टू द नेक्स्ट एक्सरसाइज. You write this history of pizza by using the passive form of verbs in bracket. If we going through history, then history is related with past. अगर हम history की बात करें किसी भी चीज़ की, तो history क्या होता है? वो past का होता है. तो it's very clear that these sentences are related with past. Let's come to make exercises. The sentences I have completed and rest of the sentences you have to complete in your home. Next, first sentence. The first pizza blank by the Babylonians. Baked जो है वो क्या है, एक verb है, उसको आपको use करना है. तो यहाँ पर the first pizza वो किसके द्वारा बना था? Babylonians के द्वारा बनाया गया था. तो ये कौन सा sentence हुआ? ये simple past का sentence है. In simple past हम लोग क्या use करते हैं? Was और were का use करते हैं. तो the first pizza was baked by the Babylonians. तो यहाँ पर इस तरह से sentence बना. Next sentence, flat bread blank in mud ovens by them. Flat bread जो बनता था वो mud ovens में बनता था उनके द्वारा. तो ये भी हमारा simple past का है. तो flat bread was baked in mud ovens by them. तो इस तरह से sentences को हमको complete करना है. दो sentences मैं और बनाई हूँ और next sentences आप अच्छे से घर पर सारे working rule को समझकर और further इसको आप complete करोगे students. तो ये कुछ basic sentences थे. Let's come to the interrogative sentence. How the passive of interrogative sentences will make. कैसे बनता है इंटरोगेटिव सेंटेंसेस का पैसिव? तो स्टूडेंट्स इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में क्या होते हैं, जैसे आप WH क्वेश्चंस होते हैं और भी बहुत तरह के क्वेश्चंस होते हैं, डू डिड वाले क्वेश्चन होते हैं जिसमें हेल्पिंग वर्ब हम बाहर निकाल देते हैं. तो वैसे जो भी क्वेश्चंस होते हैं जिसमें हम कुछ क्वेश्चंस आस्क कर रहे हैं, तो इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो इंटरोगेटिव सेंटेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं. तो इनका पैसिव कैसे बनता है, तो कुछ इसमें क्वेरीज हैं जो आपको नहीं समझ में आ रहे होंगे तो मैं उसको क्लियर करती हूँ. आप यहाँ पर देख सकते हो, इससे पहले कुछ क्वेश्चंस हैं इसमें एक्सरसाइजेस के, मैंने उसको बनाया है. नेक्स्ट और जो भी हैं आप उसको कंप्लीट करोगे. पैसिव फॉर्म में इसको आपको कंप्लीट करना है. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स कम टू द इंटरोगेटिव सेंटेंसेस. The auxiliary helping verbs. Auxiliary helping verbs में क्या होते हैं? Is, am, are, has, had and will. WH questions में क्या होंगे? When, where, how, why. Modals verb आपको पता होगा. Will, shall, can, may, might. इस तरह के जो भी auxiliary helping verbs होते हैं, तो उनका जब हम पैसिव बनाते हैं तो उनके पोजीशन में कोई भी चेंजेस नहीं होता है. कोई भी चेंजेस नहीं होता. इट मींस जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, हैव यू इनवाइटेड देम. क्या तुमने उन्हें इनवाइट किया है? तो यू इनवाइटेड देम है. तो ये हमारा सिंपल सा सेंटेंसेस हैव यू इनवाइटेड देम, ये प्रेजेंट परफेक्ट का है तो हम प्रेजेंट परफेक्ट की तरह यूज़ करेंगे. लेकिन हैव जो है वो अपना पोजीशन पर एज इट इज़ रहेगा. तो हैव के जगह पर हैव हो जाएगा, बट या बाकी यू इनवाइटेड देम जो है वो अपने जगह पर चेंज होगा. यहाँ पर देम जो ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बन जाएगा. देम के लिए हम दे यूज़ करेंगे और ये प्रेजेंट परफेक्ट का है तो प्रेजेंट परफेक्ट में हम बीन यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स. तो हैव दे बीन और थर्ड वी थ्री ऑलरेडी यूज हैव दे बीन इन्वाइटेड बाई यू. तो यहाँ पर इस तरह से बनेगा. अब नेक्स्ट लेते हैं, विल राम्या अकॉम्पनी यू. क्या राम्या ने तुम्हें अकॉम्पनी दी है? तो विल एज इट इज़ हो जाएगा, यू आ जाएगा यहाँ पर. तो विल के साथ अभी जस्ट हम फ्यूचर में पढ़े हैं कि सिंपल फ्यूचर में बी का वर्ड यूज़ करते हैं एक सब जो भी सब्जेक्ट होता है उसके बाद. विल यू बी अकॉम्पनीड बाई राम्या. ओके, नेक्स्ट टेक अ सेंटेंस. कैन यू कॉल द इलेक्ट्रीशियन फॉर रिपेयर. क्या तुम बुला सकते हो इलेक्ट्रीशियन को फॉर रिपेयरिंग के लिए? तो यहाँ पर कैन एज इट इज़ रहेगा. द इलेक्ट्रीशियन, ये कैन यू कॉल द इलेक्ट्रीशियन फॉर रिपेयर. जब हम मोडल्स वर्ब की बात करते हैं तो मोडल्स वर्ब में भी हम लोग बी का यूज़ करते हैं. कैन द इलेक्ट्रीशियन बी कॉल्ड फॉर रिपेयर. ठीक है, तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, कोई भी जो इंटरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, जो ऑक्सिलरी वर्ब्स वाले इंटरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उसका इस तरह से हम लोग कंप्लीट करते हैं.
अब कुछ सेंटेंसेस होते हैं जैसे डू डिड डज वाले जो सेंटेंस होते हैं, तो उसमें क्या होता है स्टूडेंट्स, डू के जगह पर हम लोग क्या यूज़ कर देते हैं, आर यूज़ करते हैं, डज के जगह पर इज हम आर यूज़ करते हैं और डिड के लिए हम वॉज यूज़ करते हैं। द ऑक्सिलरी वर्ब्स डू डज एंड डिड डू नॉट अपीयर इन पैसिव फॉर्म। नोट हाउ द टेंस ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब बिगनिंग द क्वेश्चन इन पैसिव वॉइस इज मेंटेन। अब देखते हैं ये कैसे बनते हैं। डू यू पॉलिश योर शूज एवरी डे, क्या तुम अपने शूज को एवरी डे पॉलिश करते हो। तो डू यू पॉलिश, यू के लिए हम आर यूज़ करते हैं, तो यू के लिए हम आर यूज़ करते हैं, इसलिए डू के जगह पर आर यूज़ हो जाएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स डू डिड डज वाले जो सेंटेंसेस होते हैं वो पैसिव में डू के जगह पर डू नहीं लिखते, हम सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी हेल्पिंग वर्ब को लिखते हैं। तो डू यू पॉलिश, यू के लिए मैं आर यूज़ करूँगी, तो आर योर शूज पॉलिश्ड बाई यू एवरी डे। बाकी जो भी सेंटेंसेस है वो एज इट इज़ हम लोग जैसे और भी पैसिव बनाते हैं उस तरह से हम लोग बनाएंगे। डज ही ट्रीट सिक एनिमल्स, डज ही ट्रीट सिक एनिमल्स, तो सिक एनिमल्स हमारा यहाँ ऑब्जेक्ट है, इसके लिए एनिमल्स सिक एनिमल्स तो प्लूरल है, प्लूरल के लिए हम आर यूज़ करेंगे, आर सिक एनिमल्स ट्रीटेड बाई हिम। ओके स्टूडेंट्स, डिड शी विन द मेडल, डिड शी विन द मेडल, ये पास्ट है, पास्ट के लिए मैं वॉज यूज़ करूँगी, तो वॉज द मेडल वोन बाई हर, द मेडल के लिए हम लोग वॉज यूज़ किए हैं, अगर यहाँ पर मेडल्स होता तो वेयर यूज़ करते हैं, वॉज द मेडल वोन बाई हर, शी के लिए हर यूज़ किए। इस तरह से डू डज और डिड वाले सेंटेंसेस आपके क्लियर होंगे। अब स्टूडेंट्स जैसे आप तो ये जानते हो कॉन्टिन्यूस टेंस के लिए बीइंग यूज़ करते हैं हम लोग, तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता है। कुछ सेंटेंसेस को हम लोग देखते हैं और बाकी जो भी सेंटेंसेस है आप उसको घर पर करना। राइट दिस इंटरोगेटिव इन द पैसिव फॉर्म्स, अब जो कुछ सेंटेंसेस इंटरोगेटिव में दिए हैं आपको उसको क्या करना है, पैसिव फॉर्म्स में करना है। एक चीज़ और स्टूडेंट्स, मैं जब हम लोग जब हु की बात करते हैं तो पैसिव में हु का हुम हो जाता है और हुम का हु हो जाता है, तो ये आपको तो पता ही है, क्लियर ही है। हु लेफ्ट द डोर ओपन, हु लेफ्ट द डोर ओपन, हु के लिए हुम यूज़ करेंगे और ये डब्ल्यू एच है तो डब्ल्यू एच में हु का कहीं भी चेंजेस नहीं होता है, तो हु का हु रह जाएगा। हु हुम, हुम के बाद फिर तुरंत हम हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं, हुम वॉज द डोर लेफ्ट ओपन बाय। ओके, हुम वॉज द डोर लेफ्ट ओपन बाय। डज योर फादर प्ले द गिटार, अभी जस्ट मैं बताई डज जो होता है उसका हम लोग कोई भी हेल्पिंग वर्ब उसको हम क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, तो यहाँ पर द गिटार जो ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बनेगा, तो द गिटार मेरा सिंगुलर है, सिंगुलर के लिए हम इज़ यूज़ करेंगे। इज़ द गिटार प्लेड बाई योर फादर, इज़ द गिटार प्लेड बाई योर फादर। ओके, कम टू द नेक्स्ट सेंटेंस, व्हेन आर यू विजिटिंग द सी साइट, व्हेन आर यू विजिटिंग द सी साइट, व्हेन का व्हेन रह जाएगा बिकॉज इट इज़ डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, वहाँ पर कोई पोजीशन चेंज नहीं होता है। व्हेन, अब द सी साइट सिंगुलर है, व्हेन इज़ द सी साइट बीइंग विजिटेड बाय यू, व्हाई आई हैव यूज्ड बीइंग, बिकॉज दिस इज़ द सेंटेंस ऑफ कॉन्टिन्यूस टेंस। Have you charged your mobile phone? क्या तुमने चार्ज किया है? This is the sentence of present perfect. Present perfect के लिए मैं been use करूँगी, but have का जो position होगा because it is auxiliary verb, तो वो position as it is रहेगा। Have your mobile phone been charged by you? तो इस तरह से और भी जो sentences है students, you have to complete by in your home. This is your homework student. Okay, come to the imperative sentence. What is the imperative sentence? इम्पेरेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं? वैसे सेंटेंसेस जिसमें किसी कमांड की बात की गई हो, जिसमें किसी रिक्वेस्ट की बात की गई हो, आपको कोई एडवाइस दिया गया हो, वैसे सेंटेंसेस को हम इम्पेरेटिव सेंटेंस कहते हैं। जैसे मैं बोलती हूँ ओके फिनिश योर होमवर्क, दिस कम कम हियर, गो देयर, तो ये सब क्या है, एक इम्पेरेटिव सेंटेंस है। ठीक है, तो कुछ सेंटेंसेस लेते हैं जैसे कैसे बनाए जाते हैं। प्लीज़ कॉल द डॉक्टर अर्जेंटली, प्लीज़ कॉल द डॉक्टर अर्जेंटली, तो जहाँ पे प्लीज़ वर्ड यूज़ करते हैं इट मीन्स आई एम रिक्वेस्टिंग यू, तो हम लोग जब डॉक्टर के पास जाते हैं कुछ अर्जेंट होता है तो हम लोग बोलते हैं प्लीज़ कॉल द डॉक्टर अर्जेंटली, प्लीज़ आप उन्हें अर्जेंटली बुलाइए क्योंकि तुरंत उनकी आवश्यकता है। तो वैसे सेंटेंसेस इम्पेरेटिव होते हैं, तो इनके कैसे बनते हैं पैसिव,
यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ऐसे सेंटेंसेस में वी हैव टू यूज़ रिक्वेस्ट टाइप ऑफ सेंटेंस, दैट यू आर रिक्वेस्टेड, फिर प्लस टू प्लस जो भी हमारा सेंटेंस है वो एज इट इज़ लिखा जाता है. यू आर रिक्वेस्टेड टू कॉल द डॉक्टर अर्जेंटली. अब एडवाइस की बात करें, डू नॉट एवर शेयर योर पर्सनल डिटेल्स विद स्ट्रेंजर्स. अपने पर्सनल डिटेल्स को स्ट्रेंजर्स से शेयर हमें नहीं करना चाहिए. तो ये एडवाइस है, यू आर एडवाइस नॉट टू शेयर योर पर्सनल डिटेल्स विद स्ट्रेंजर्स. तो ये हमारे इम्पेरेटिव का बनाने का ये हुआ. बट अगर कमांड की बात करें कि ये काम तुम्हें करना ही करना है, तो वैसे सेंटेंसेस को कैसे है, अनलीज द डॉग्स नाउ. तो यहाँ पर कमांड की बात कर रहे हैं डॉग के लिए. तो क्या करेंगे, इसका पैसिव का बनाने का तरीका होता है लेट प्लस ऑब्जेक्ट प्लस बी प्लस प्लस वी थ्री. तो लेट द डॉग्स बी अनलीस्ड नाउ, ठीक है. तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंसेस के सेंटेंस को बनाते हैं. चलिए एक एग्जांपल लेते हैं. प्लीज़ ऑफर अ सीट टू द एल्डरली. एक प्लीज़ एक सीट दीजिए किसको, बड़ों को. तो ये क्या है, रिक्वेस्ट किया गया है क्योंकि प्लीज़ वर्ड यूज़ किए हैं. तो यू आर रिक्वेस्टेड टू ऑफर अ सीट टू द एल्डरली. आपको रिक्वेस्ट किया जाता है कि आप एक सीट किसको दें, बड़ों को दें. वॉक ऑन द फुटपाथ, ये एडवाइस है. यू आर एडवाइज्ड टू वॉक ऑन द फुटपाथ. एक कमांड का कोई सेंटेंस लेते हैं, गिव द कमांड, लेट द कमांड बी गिवन. तो इस तरह से स्टूडेंट्स आपका जो वॉइस का पूरा टॉपिक है वो कंप्लीट होता है. अब आपको क्या करना है, वीडियो को 2 से 3 बार देखना है. अगर आप नहीं समझ पाते हो तो उसको अच्छे से क्लियर करो, और इससे रिलेटेड आपके जो भी प्रिस्क्राइब्ड एक्सरसाइजेस हैं उससे आप क्वेश्चंस को सॉल्व करो. और जो भी प्रॉब्लम्स होता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर कमेंट करो स्टूडेंट्स, वी आर ऑलवेज बी देयर. Okay students, if you like my video, then please like, subscribe and press the bell icon and share with your friends and family. Thank you students, be safe and stay healthy. Thank you.